अस्सलाम वालेकुम जी सर। ये एक सेट आया है, इसका चार्जिंग जैक का इशू है। हम पहले इसका ढक्कन हमने उतार लिया है, ये देखें। उसके बाद हम इसकी ये स्ट्रिप उतारेंगे, ठीक है। फिर हम इसकी ये जो बैटरी है इसको डिस्कनेक्ट करेंगे। ये हमने बैटरी को डिस्कनेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम इसके ये जो चार्जिंग कह रहा हूँ, एलसीडी की स्ट्रिप है, ये डिस्कनेक्ट करेंगे। इसके बाद हम इसके जो टच की स्ट्रिप है इसको डिस्कनेक्ट करेंगे। उसके बाद हम इसके ये पेज खोलेंगे जी। अक्सर पेज गुम हो जाते हैं, इसलिए एहतियात करें कि आप इसको मैजिक के साथ टच कर दें। जो रिपेयरिंग का काम करता है उसके पास बेशुमार स्पीकर मौजूद होते हैं, जो मोबाइल्स के ख़राब स्पीकर पड़े होते हैं। आप उन ख़राब जो मोबाइल्स हैं के स्पीकर्स हैं उनके साथ भी आप इसको टच कर सकते हैं। अब हम इसका ये कैमरा उतारेंगे, क्योंकि रिपेयरिंग के दौरान अक्सर ये इसको हीट लग जाती है, या इस तरीके से मसाइल से बचने के लिए ये ज़रूरी है कि हम इसको उतार लें। अक्सर हमारी ये कोशिश होती है कि एक चीज़ ठीक करने के बजाय बंदा दो चीज़ें ख़राब कर दे, ये इंतहाई नुकसान का हामिल होता है। इसलिए सबसे पहले इन चीज़ों की एहतियात मद्देनज़र रखें और इन चीज़ों को एहतियात के साथ उतार कर उसके बाद ये देखें ये स्ट्रिपें जा रही हैं। अब ये स्पीकर की स्ट्रिप है, ये एंटीना की स्ट्रिप है, और इसी तरीके से ये माइक की स्ट्रिप भी जा रही है। इन सब चीज़ों को एहतियात के साथ हमने ये भी देखना है साथ कि ये चीज़ें कोई भी चीज़ डैमेज ना हो। उसके बाद हम ये करेंगे जी कि हम ये देखें ये जैक है, जैक की कोशिश करें हल्का जैक इस्तेमाल ना करें, बल्कि ये अच्छे वाला जैक इस्तेमाल करें। ये देखें ये जैक क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है। अगर ना मैं चेक करी करना। ये देखें जी, ये हम इसको इसकी वाकई क्या मसला भाई? चार्ज ऊपर लाया था बस बाद इस तरह। ये देखें जी, इसको बड़े अच्छे तरीके से इसको साफ़ करेंगे। उसके बाद हम सोल्डिंग वायर की मदद से हम इसको साफ़ करेंगे। ये देखें जी मुकम्मल ये जैक सोल्ड हो चुका है। अब हम पहले ये जैक उतारेंगे। ये हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे ताकि कोई और चीज़ नुकसान ना करे, ठीक है। उसके बाद हम इसको
आहिस्ता आहिस्ता हीट अप करेंगे, हीट ना ज़्यादा हो ना तेज़ हो, ना कम हो ना तेज़ हो। और ये देखें चार्जिंग जैक उतर गया है। अब हम इसको एक दफ़ा सोल्ड कर देंगे जी। ये देखिए हमने इसको भी सोल्ड कर दिया है। अब हमने जो ये नया जैक लगाने हैं, अब हम बड़े एहतियात के साथ इसको जैक इसको बैठाएंगे।
ठीक है जी, ये देखें ये चार्जिंग जैक मुकम्मल तौर पर लग चुका है और ये चार्ज भी कर रहा है। मैंने इसको चेक कर लिया है, हम आगे इसको आप भी चेक करवाएंगे। ये देखें, हम वापस उसी तरीके से इसके ये जो कैमरे हैं, इन कैमरों को एहतियात के साथ बंद करना है जी। ये देखें जी, बड़ी एहतियात के साथ हम इनको बंद करेंगे। जो पेज हमने उतारे थे वो भी इसी तरीके से हम लगाएंगे। अगर ये पेज ना लगाएं तो इससे भी ये सेट ढीला हो जाता है और बाज़ औक़ात ये शॉर्ट भी हो जाता है, इसलिए आप एहतियात किया करें, ये पेज सारे लगाया करें। ये देखें, ये पेज सारे उसी तरीके से लग गए हैं। ये देखें जी, ये आपका कैमरा और ये और हाँ जी, केविन बताना बेहतर नहीं होगा। मैं देखूँ तो व्हाट्सएप पे चेक करा ये कैसा लिया था ना मुझे तो मतलब एक दफ़ा उल्था भी थे यहाँ, एक दफ़ा उल्था भी थे यहाँ। और ये देखें जी, फिर करो। ये देखें जी, इसने ये 0 से चार्जिंग स्टार्ट कर दी है। बैटरी चेक कीजिए मुझसे, बैटरी ठीक, बैटरी ठीक, बैटरी ना इशू करके चेक करेगी ना फिर। हाँ, ये तो जारी के लिए जो मुझे पहले आखा ना कि यो तो पता लगसी ने कि आधा पौना घंटा घंटा कैसी क्या चार्ज पर लासुन ना तो कैसे ये सेल्फ फुल कैसी है, फिर ने कहीं तो लगसी कि सेल्फ फुल वाह या ना वाह। तो ये देखें जी, ये 1% चार्जिंग हो गई है, तो इसने चार्ज करना शुरू कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। ठीक है जी, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।